फ्रेंड नमस्कार गुड मॉर्निंग मु प्रभाकर आपण देखुछंती ओडिया शक्ति टीवी आज 12 जनवरी 2021 चलंतु जानि नबा आज दिनर 20 टी बड़ गुरुत्वपूर्ण लेटेस्ट न्यूज अपडेट। आज परवर्ती खबर महंगा डबल मर्डर घटना पूर्वतन ब्लॉक अध्यक्ष भिकारी स्वाई गिरफ हेले। सूचना अनुसार महंगा डबल मर्डर घटना रे पूर्वतन ब्लॉक अध्यक्ष भिकारी स्वाई को राउरकेला गिरफ करा जायछि। एतलार 1 नंबर रे भिकारी स्वाईंकर नाम रही। अष्टम अभियुक्त भावे भिकारी को पुलिस गिरफ करथिबार सूचना मिली। जीरो परवर्ती खबर जानि नियंतु कोरोना टीकार दाम केते। सूचना अनुसार कोरोना रू मुक्ति पाइबा पाई कोरोना टीका नेबा बाध्यतामूलक। सेपटे सरकार को आलोचना बसीथिला। सरकार सेरम इंस्टीट्यूट ठारू गोटिए कोविशील्ड डोज को 200 टंकार किणवे। ताहा सहित 2टी डोज पाई सरकार 400 टंका खर्च करिवे बोली सूचना मिली। आज परवर्ती खबर हाड़भंगा शीत पाई LIC रु 10,000 सैन्य प्रत्याहार कला चीन। सूचना अनुसार गत वर्ष जून मासरे भारत चीन संपर्क तिक्त होइथिला। ताहा सहित गलवान घाटी रे भारत चीन मध्यरे संघर्ष होइथिला। किंतु एपटे हाड़भंगा शीत पाई LIC रु 10,000 सेना प्रत्याहार करथिबार सूचना मिली। आज परवर्ती खबर पुरी हाजत मृत्यु मामला हाईकोर्ट रे सत्यपाठ दाखल कले ओडिशा सरकार। सूचना अनुसार पुरी हाजत मृत्यु मामला रे राज्य सरकार हाईकोर्ट रे सत्यपाठ दाखल करिसंती। पुलिस हेफाजत रे के रमेश को मृत्यु घटना को राज्य सरकार अस्वीकार करिसंती। हाजत मृत्यु नुहे बोली सत्यपाठ रे दर्शाइबा सह पोस्टमार्टम रिपोर्ट मध्य राज्य सरकार दाखल करथिबार सूचना मिली। आज परवर्ती खबर इंडोनेशिया दूतावासर एक रूम को बिजू पट्टनायक नाम रे नामित करागला। सूचना अनुसार नुआ दिल्ली रे थिबा इंडोनेशिया दूतावासर गोटिए रूम को बिजू पट्टनायक नाम रे नामित करा जायथिबार सूचना मिली। आज परवर्ती खबर सरकार बड़ निष्पत्ति पिला को भिक मगाइले हेब कठोर कार्यानुष्ठान। सूचना अनुसार पिला को भिक मगाइबा एबे बापा माँ को महंगा पड़ी पारे। कारण आजिर शिशु कालीर नागरिक देशर भविष्यत। शिशु को बाध्यतामूलक भावे शिक्षा देवा पाई सरकार एही नियम लागू करिसंती। लखनऊ रे उत्तर प्रदेश सरकार घोषणा करिसंती जे एणिकी कौनसी पिला मानको बापा माँ माने जदि भिक मगाइबे अन्य केही भिक मगाइबे ताहले सेमान उपरे कठोर कार्यानुष्ठान नियाजिबो बोली सूचना मिली। जीरो परवर्ती खबर आज पुणी ओडिशा रो 228 जन कोरोना आक्रांत सुस्थ होइकिरी घर को फेरिचंती। एहाकु मिसेई ओडिशा रे मोट सुस्थ संख्या 3,28,271 रे पहुंची बोली सूचना मिली। आज परवर्ती खबर कलहर मंजी बुणुची। नेपाल भारत ठारू लिपुलेख कलापानी और लिंपुआधार अंचल छड़ाई नेबाकू प्रस्ताव देला। सूचना अनुसार नेपालर प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली एबे पुणी विवाद घेर रे फसी जाइचंती। जहा फल रे भारतर चिंता बढ़िबारे लागिची। किछि दिन हबो एही दुई देश मध्यरे संपर्क भल रहिथिबार सूचना मिलिथिला। किंतु नेपाल सरकार एबे कहिचंती जे लिपुलेखा ताहा सहित कालापानी लिंपुआधारा भारत ठारू छड़ाई आनिबे बोली प्रस्ताव देइचंती। आजिर परवर्ती खबर फेरिला साइबर फ्रॉड टंका प्रथम थर पाई 53,000 टंका फेराइले साइबर ठक माने। सूचना अनुसार ओडिशा रे एमिति प्रथम थर घटिछि जहा साइबर ठक माने 53,000 टंका फेराई देइचंती। एही घटनाटी भुवनेश्वर शहीदनगर अंचल रे घटितिला। जदि आपण साइबर ठकर शिकार होचंती ताहले आपण 7440006709 रे कॉल करी आपण को टंका पाई परिबे बोली सूचना मिली। जीरो परवर्ती खबर बापा हेले विराट कोहली शिशु कन्या को जन्म देले अभिनेत्री अनुष्का शर्मा। सूचना अनुसार बापा होइचंती भारतीय दलर अधिनायक विराट कोहली। सेपटे अनुष्का शर्मा शिशु कन्या को जन्म देथिबार सूचना मिली। आज परवर्ती खबर हाईस्कूल फी छाड़ प्रसंग रे हाईकोर्ट को निर्देश कॉपी मिलवा परे नियाजीव निष्पत्ति कहिले
गणशिक्षा मंत्री समीर रंजन दास सूचना अनुसार स्कूल फी छाड़ प्रसंग में सरकार चूड़ांत निष्पत्ति नेबे बोली हाईकोर्ट शुणाणी करिसेंती। तेबे एही मामला रे विद्यालय गणशिक्षा मंत्री समीर रंजन दास कहिसेंती जे हाईकोर्ट रु चूड़ांत कॉपी आसीबा परे वर्तमान एहारे उपरे सरकार कौनसी निष्पत्ति नेबे बोली तथ्य देइचंती। परवर्ती खबर राजधानी भुवनेश्वर को ओडीएफ प्लस प्लस मान्यता सूचना अनुसार भुवनेश्वर संपूर्ण खोला मलत्याग मुक्त सहर केउठी भी जड़े खोलारे मलत्याग करूनाहांती जहाकु नहीं ओडिशार राजधानी भुवनेश्वर को ओडीएफ प्लस प्लस मान्यता मिलिथिबार सूचना आसीची। आज परवर्ती खबर शेष में राज्य है चीन भाइरसर उत्पत्ति स्थल जांच पाई 14 चीन गस्त करेंगे विश्व स्वास्थ्य संगठन सूचना अनुसार शेष में कोरोना भाइरसर उत्पत्ति स्थल जांच पाई राज्य होइछि चीन। विश्व स्वास्थ्य संगठन एक टीम चीन जाई एहार अनुसंधान करिवे बोली सूचना मिली। आज परवर्ती खबर भारत को सहायता मागिले 10 देश सूचना अनुसार कोरोना महामारी लड़ाई रे पृथ्वी रे भारत आगुआ रही सार्वजनिक भावे देश में 2टी टीका को मंजूरी मिली। सेपटे 10टी देश कोरोनार सहायता पाई वैक्सीन मागिचंती। एही 10 देश मध्य ब्राजिल, मस्को, साउदी, म्यांमार, बांग्लादेश, दक्षिण आफ्रिका, भूटान, नेपाल, अफगानिस्तान, श्रीलंका अच्छी बोली सूचना मिली। परवर्ती खबर भारत को आउ एक शक्त झटका चतुर्थ टेस्ट रु बाद पड़े सिडनी टेस्ट हीरो हनुमा विहारी सूचना अनुसार ऑस्ट्रेलिया विपक्ष टेस्ट सीरीज रे भारतर फिटनेस समस्या बढ़िबारे लागिछि। सिडनी टेस्ट रे निजर धैर्य और संयमतार परिचय देई सिडनी टेस्ट को ड्र कराइबारे प्रमुख मुख्य भूमिका ग्रहण करिथिबा हनुमा विहारी चतुर्थ टेस्ट रु बाद पड़िथिबार सूचना मिली। परवर्ती खबर केन्दुपत्र तोलाड़ी और अन्यान्य कर्मचारी कल्याण निमंते सहायता राशि घोषणा कले मुख्यमंत्री सूचना अनुसार केन्दुपत्र तोलाड़ी अन्यान्य कर्मचारी मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक 92.37 कोटी टंकार बोनस एवं अन्यान्य सहायता राशि घोषणा करिसेंती। सेथिमध्यरु केवल बोनसर परिमाण 59.78 कोटी टंका रही। यह सहित केन्दुपत्र कर्मचारी मृत्यु बा संपूर्ण शारीरिक अक्षमता क्षेत्र में अनुकंपामूलक सहायता राशि 2 लाख टंका दियाजिबो बोली घोषणा करा जायछि। परवर्ती खबर स्वाधीन भारत रे प्रथम पेपरलेस हब बजेट सूचना अनुसार आसंता 1 तारिख रे केंद्र सरकार 2021-22 वर्ष पई पूर्णांग बजेट उपस्थापना करिवे। चलित वर्ष प्रथम थर पई पूर्णांग बजेट पेपरलेस हब। एहार अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण कौनसी आटाजी किंबा फाइल धरी बजेट उपस्थापन करिवे नाही बोली सूचना मिली। आज परवर्ती खबर घन कुहुड़ीर चादर ढांकिब ओडिशा को 6टी जिला को जारी हैला येलो वार्निंग सूचना अनुसार आगामी 5 दिन पर्यंत ओडिशार पाग मुख्यतः सुखिला रहिबो। दिन और रातिर तापमात्रा रे सेभली किछि बड़ परिवर्तन हब नाही, किंतु 6टी जिल्ला रे खोर्धा, कटक, जगतसिंहपुर, कंधमाल, अनुगोल, बौद्ध रे घन कुहुड़ी लगी रहिबो बोली पाणीपाग विभाग सूचना दिया जायछि। आज परवर्ती खबर कलाधन पाई स्वतंत्र यूनिट खोला जीवो सूचना अनुसार विदेश रे थिबा कलाधन विषय विभिन्न उपाय रे केंद्र सरकार पाखकू तथ्य और सूचना पहुंचुची, किंतु अति शीघ्र कलाधन फेराई आनिबा पाई मोदी सरकार बहुत बड़ निष्पत्ति नहीं। स्वतंत्र यूनिट खोल बोली तथ्य मिली। परवर्ती खबर प्रथम पर्यायर टीकाकरण खर्च उठाइबे केंद्र सरकार सूचना अनुसार प्रथम पर्यायर देश में 3 कोटी स्वास्थ्यकर्मी को टीका दिज्व। एही टीका संपूर्ण मागणा नेबे स्वास्थ्यकर्मी। प्रथम पर्यायर टीका खर्च केंद्र सरकार बहन करिवे। टीकाकरण को नहीं सब राज्यर मुख्यमंत्री आलोचना करने बेले यही सूचना देइचंती
प्रधानमंत्री बोली खबर मिली। परवर्ती खबर मोदी सरकार को बड़ झटका कृषि आईन को स्थगित रख नचेत आमे ताहाकू स्थगित कराइबु कहले सुप्रीम कोर्ट। सूचना अनुसार नूतन कृषि आईन विरोध में दिल्ली सीमारे चाषी भाई माने 42 दिन धरी आंदोलन करुचंती। सेपटे केंद्र सरकार को भर्त्सना करिसंती सुप्रीम कोर्ट कहिसंती जे किछि दिन पई कृषि आईन को स्थगित रख नचेत सुप्रीम कोर्ट बाध्य होई कृषि आईन को स्थगित कराइबो बोली सूचना मिली। परवर्ती खबर गाड़ी रे एकुटिया जाउथिले मास्क पिंधिबा दरकार नाही। सूचना अनुसार केंद्र सरकार द्वारा दिल्ली हाईकोर्ट रे एक सत्यपाठ दाखल करी कुहा जायछि कि कौनसी व्यक्ति गाड़ी रे एकुटिया जाउथिले ताको मास्क पिंधिबा दरकार नाही बोली खबर मिली। परवर्ती खबर अग्निकांड रे प्राण हराइथिबा लोकक संपर्कक पई अनुकंपा राशि घोषणा कले प्रधानमंत्री। सूचना अनुसार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भंडारा स्थित हॉस्पिटल रे घटिथिबा दुखद अग्निकांड रे प्राण हराइथिबा प्रत्येक व्यक्ति को निकटतम संपर्कक पई प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 2 लाख टंका अनुकंपा राशि सहायता करिथिबार सूचना मिली। न्यूज टी संपूर्ण देखिथिबारु आपनको अशेष अशेष धन्यवाद। वीडियो को लाइक करी समस्त ओडिशावासी को शेयर करिवे। समस्ते आज दिनर सबु खबर जानि पारिबे।